आज साइकिल के अंदर साउंड क्यों आता है आपको बताएंगे। यहाँ पे होता है एक्सेल के साथ में एक बेरिंग, तो दोनों साइड लगा होता है। इसमें कट कट की साउंड आती है जिसकी वजह से हमें काफ़ी इरिटेशन फील होती है। इसमें एक्सेल की तरफ दोनों तरफ बेरिंग्स होते हैं जो ख़राब हो जाते हैं जर्नली, जो हम जर्नली अपने साइड में कहीं भी साइकिल की शॉप से लेकर के हम ठीक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इनमें जो कट कट की आवाज़ आती है, बेरिंग चेंज करें, ठीक हो जाएगा। और ऐसी इन्फॉर्मेशन वीडियो के लिए मेरे लाइक करें और फॉलो करें मेरे चैनल को। थैंक यू सो मच वॉचिंग फॉर दिस।